देख सकते हैं दोस्तों, ये एक 22 इंच टीवी है जो कि स्टैंड बाई में है। स्टैंड बाई ऑन नहीं हो पा रहा है। देख सकते हैं पावर ऑन करने से कोई रिस्पॉन्स नहीं है। देख सकते हैं दोस्तों, मैंने यहाँ तक जेब निकाल लिया था और इसको यहाँ रखा है। आपको अंदर के भी दिखाते हैं। देख सकते हैं इसका स्क्रू वगैरह भी सब निकाल लिया था। इसमें जो है ना छोटा सा इसमें प्लेट है। ये देख सकते हैं, इसका जो कंडेंसर खुला था उसको मैंने चेंज करके देख लिए हैं, क्योंकि 1035 वोल्ट था, उसमें 470-35 लगा था इसके जगह में। डाल के मैंने देख लिया और आपको जो है इसका वोल्टेज वगैरह भी चेक कराते हैं। देख सकते हैं 1.2 और 5 और 12 तीनों सप्लाई हम लोग करते हैं। एक कंडेंसर था जो खुला था, उसको चेक करके देख लिया है। 3.3 लगभग 3.3 है। 5 वोल्ट जब तक स्टैंड बाई नहीं होगा तब तक यहाँ सप्लाई नहीं आएगा। देख सकते हैं हम लोग का आईसी जो है खराब है। दूसरा ही मदरबोर्ड लगाएंगे। ये इसका ब्रैकेट का पावर सप्लाई है। मैंने मदरबोर्ड लगाया है दोस्तों, फिटिंग कर चुका हूँ और इसको आपको दिखाते हैं। देख सकते हैं दोस्तों, ये जो है मैंने देख सकते हैं इसको मॉडल नंबर जो है ये जो है 5 वोल्ट का पैनल है दोस्तों। मैंने जम्पर लगा लिया इसमें और सभी कनेक्शन में कर चुका हूँ। ये इसका रिमोट है, ये पुराना रिमोट है, ये इसका पुराना कार्ड है। देख सकते हैं ऐसे ही लगा था, मैंने मॉडिफाई कर इसको लगा दिया है। इसमें एवी का जो जगह था वो बहुत ज़्यादा था, नीचे में लगेगा। बहुत पुराना मॉडल है दोस्तों, ये 2016 का है। देख सकते हैं इसका मॉडल नंबर। ये आपको दिखाते हैं इसका पिक्चर।
फिटिंग कर लिया है और आपको जल्दी यहाँ से दिखाते हैं। देख सकते हैं हम लोग का सेट हो चुका है। व्यवस्था की जाती है। हमारा प्रयास है 4 लोग अभी नहीं मिल पाए, उनको खोजा जाए और जल्दी से जल्दी उनकी लोकेशन हमको यहाँ का जो कनेक्शन है देख सकते हैं प्रयास हमारे सभी लोग यहाँ पर कर रहे हैं। सेना के लोग हैं, ITBP के लोग हैं, DRF के, बराबर फिटिंग हो गया है। आपदा प्रबंधन के लोग हैं, DRO हैं, सभी लोग अपनी अपनी भूमिका कर रहे हैं और सबके कोऑर्डिनेशन से अच्छा काम वायुसेना के लोग भी लगातार